हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। तो हम लोग आए हैं एक ट्रिप पे। बहुत समय से हम लोग प्लानिंग कर रहे थे पर सक्सेस नहीं हो पा रहा था। तो समर सीज़न अचानक से हम लोग का प्लानिंग बना और हम लोग निकल गए ट्रिप पे। तो मैंने यहाँ जिस होटल में चेक इन किया है वहाँ से विंडो से मैं आपको दिखा रही हूँ ये बाहर का व्यू। आप लोग देख सकते हैं कितना खूबसूरत, कितना प्यारा व्यू है। ऊंचे ऊंचे पहाड़ों है, नीचे छोटे छोटे घर दिख रहे हैं। कितना खूबसूरत नज़ारा है, बहुत ही प्यारा सीन है। यह मौसम भी बहुत अच्छा हो रखा है। ये देखिए ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पे घर बने हुए हैं। यहाँ अधिकतर घर पहाड़ों पे ही बने हुए हैं। तो इस जगह का क्या नाम है आप लोग जरूर बताइएगा कमेंट में कि हम लोग कहाँ आए हुए हैं। बाकी हमारी वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग जरूर बताना कमेंट में। देख सकते हैं आप लोग कितना खूबसूरत लग रहा है।